मैं आज मौसी की मौसा की नानी की दादी की बेटी की मौड़ी की शादी में जा रहा था और मेरे पास तो ये सड़ी सी स्कूटर है यार। अगर मैं इसको लेकर जाऊंगा तो सब वहाँ मेरा मजाक उड़ाएंगे। ऐसा करता हूँ किराए से गाड़ी लेके चलते हैं। मैं आ चुका हूँ यहाँ पर किराए की गाड़ियाँ लेने। ये बढ़िया लग रही भाई, इसको ले चलते हैं किराए से। हाँ? अरे देखो तो ये कौन आ रहा है इतनी खतरनाक गाड़ी लेकर। अरे ये गरीब है, लेकिन इसके पास ये गाड़ी आई कहाँ से? अरे अरे भाई तुम तो बहुत बड़े आदमी बन गए यार। बहुत पैसा है मेरे पास भाई।